वो बाल वाल बांध के आया करो यहाँ। लड़की के लिए अलग फट्टा का बना रहे हो लकड़ी का। सबसे ज्यादा मेरा ध्यान रखता है सभी एप्लीकेशन वाला। सरवाद तू लोग तो खाली गलते सोच लेता है। तो नहीं मदर टेरेसा बताओ, वो बाल वाल बांध के आया करो यहाँ, तो नोच लेंगे छोटा पकड़ के, इसे शांत हो जाओगे। आप दोनों लोग का पिटाना कंफर्म है। लाइव वाले थोड़ा सा रुक जाओगे, लड़कियां सब लेट आई हैं, धो देते हैं पहले। आप बताओ बबनी, हाथी के दांत कहाँ से मिले? लो थल वेरी गुड, आप जाइए। तो अभी ये बेहोश हो जाएगी, पीट देंगे, हुक देंगे, तो हाथ निकालो। ऐसे लग जाएगा ना, तो इसी से मारे थे सब, पता है किसको? अंग्रेज सब, लाला लाजपत राय को। अरे इससे इसको लड़की सब के लिए अलग डंडा रखो, इससे बड़ी तेज चोट लगता है, आवाजों नहीं करता है, उन्हें जाके बेहोश हो जाएगी तो दिक्कत हो जाएगा। देखिए यहाँ महात्मा बुद्ध की मूर्ति हम बस इसलिए लगाए हैं जो इस बात का संकेत है कि हम अहिंसा के पुजारी हैं, लेकिन हम कतई अहिंसा के पुजारी नहीं हैं। बस इसलिए लगा दीजिए कि आपको लगेगा कि हम अहिंसावादी हैं, थोड़ा भी नहीं है अहिंसावाद। खास करके पीटने के टाइम पे तो लड़की के लिए अलग फट्टा का बना रहे हो लकड़ी का, समझ में गया? इस सब के लिए तो लड़का पिटाने के लिए पैदा हुआ है। देख रहे हैं सब कितना खुश है, सब पिटाने के लिए पैदा हुआ। पढ़ने आए हो, फर्स्ट क्लास है, दिए रहते तो फर्स्ट क्लास नहीं रहता था, एकदम बढ़िया से चूरे रहते तो पीट देगा इसको। बहुत मजा आता है सुबह सुबह किसी को पीटने में, जानते हैं क्या मजा? मारो तो सोचो अपनों हाथों में चोट लगता है, झंझना जाता है, तब समझ में आता है वाह कितना मजा आया होगा उसको। ऐसा ही एक तो लड़का था, उसको हम कहें कि जाओ ना एक काम करना, तुम पानी ले, एक तो स्टाफ था मेरा पहले, तो उससे कहें कि पानी लेते आना, तो मिनरल वाटर ले आना, इन्हें कि नल का कहीं लेके आना। कान पे गया तो भूल गया, कह रहा है कि हमको वाटर प्रूफ पानी चाहिए। कान सर मांगे। अब दुकानदार भी कंफ्यूज हो गया, कान सर मांगे इसका मतलब कोई नया नया पानी आया होगा, वाटर प्रूफ पानी मांग रहा है। नहीं, विज्ञान का हाथ पैर तोड़ देगा तो वाटर प्रूफ पानी। वैसे ही चंद्रगुप्त पायन किसके शासन में? तो हैन सांग के शासन। सर म्यूट नहीं हो रहा है। अरे बेवकूफ कहीं का, तुम लोग को म्यूट करने के लिए थोड़ी कर रहे हैं एप्लीकेशन वालों को, अपन म्यूट करके बैठल हो। एप्लीकेशन वाले लोग ध्यान दो, क्लास 4 डिजाइन से चलता है, टोटल 4 डिजाइन से। पटना में एक हॉल नंबर 1 है, यहाँ के लड़कों को कोई दिक्कत नहीं, यही थुराते हैं सब, मेन यही थुराते हैं सब। फिर पटना में हॉल नंबर 2-3 के लड़के हैं, जब हॉल नंबर 1 में जगह नहीं बचता है तो वो 2-3 में चले जाते हैं, 2 हो गया। तीसरा होता है लाइव सेंटर, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट, जैसे बहुत ज्यादा है, जमुई हो गया, बिहार शरीफ हुआ, ये सब जगह पे ये लाइव सेंटर है। इनको एक सुविधा ये है कि ये माइक से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लेकिन अगर इनका माइक ऑन रहेगा तो वहां का हल्ला उल्ला यहाँ आने लगेगा। तो हम उनको बोल रहे हैं कि जो लाइव सेंटर वाले हैं वो अपना माइक ऑन कर ऑफ रखे। इससे जुड़ा एप्लीकेशन वाला अपन, एप्लीकेशन वालों को कोई दिक्कत नहीं, कर कि सर काले दिख रहे हैं, अरे लाइटवा कहाँ है? हाँ चल, तो ध्यान नहीं देता है। अब ठीक है, सही है ना? सबसे ज्यादा मेरा ध्यान रखता है सभी एप्लीकेशन वाला। आहत सिक्का, आहत सिक्का मतलब कोई सिक्का रहता था, उस पर हुमच के कोनो ठोक दीजिए, उसी को क्या कहते हैं? आहत। हुमच के मारता था सब ताकि ऊपर मोहर वोहर कुछ बन जाए। तो आहत सिक्का पहला सिक्का था जिसपे कोई ना कोई डिजाइन बनाया गया था। 5 धातुओं को अगर आप एक में मिलाएंगे, 5 मेटल्स को एक में मिलाएंगे तो क्या ऐसे कहेंगे? ए लोहा, एल्युमिनियम, तांबा, चांदी, मिल जाओ मिलेगा। अरे उसका कूच काच करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? जब हम लोग मसाला बनाते हैं, खाना आप लोग भी बनाते होंगे लॉज वगैरह में, स्टूडेंट लोग, तो अदरक, लहसुन, प्याज, हल्दी एक में डालते हैं तो क्या कहते हैं? मिल जाओ। नहीं, पंच मार्क 5 गो मसाला मिला दिया, अब चलेगा आहत, मार कूच के मार। दे देखते ओखली उखली, लड़का तो गिलासे में कूच देता है। लड़का का गिलास बहुत काम है, गिलास में पकड़ के कूच दिया। वो दाल घोटनी नहीं रखता है पटना में लड़का, दाल उससे नहीं मिलाता है, गिलास में हाथ डाल के उसी से दाल घोर देता है। चलिए ध्यान दीजिए, तो ब्लैक लिस्ट में माइकवा ऑन है। अरे बहुत इतना आदमी फेमस होने के बाद कॉल बहुत ज्यादा आने लगती। चलो ध्यान दीजिए, सरवाद तू लोग तो खाली गलते सोच लेता है, उस सब का हम लोग अब बुढ़ा गया आदमी, तू लोग हम लोग देखता है ना, दाढ़ी कटवाने का गड़ रहा है, हम सोचे संडे जैसा दिन पार हो गया, बनवा लेते आदमी। हम लोग वो सब दिन पार कर गया। हम लोग के पास जो इस के पास कॉल आता है तो सोचता ओ ये कॉल आ गया अफसर के,
पगला सब यहाँ पे। तू लोग कौन चीज इतिहासकार बनेगा लोग। अब क्वेश्चन आजकल क्या हो गया ना, खखोर के पूछता है ससुरा, तनी मनी नहीं पूछता, पूरा खखोर के पूछता अंदर से। तो गरीब लोग किसका प्रयोग करते थे? ताम। गरीब लोग, मीडियम लोग रुपया, अमीर लोग। किसी भी समाज में सबसे ज्यादा संख्या जो होती है वो मीडियम वालों की होती है। देखिए गरीब तो बहुत लोग कहते हैं ना हम गरीब हैं, एक्चुअली वो मीडियम में आते हैं और सबसे ज्यादा बेचारे तकलीफ उठाते हैं मीडियम कैटेगरी। बेचारा न किसी से कुछ कह सकते हैं, न मांग सकते हैं, न कुछ। भाई जो अत्यंत गरीब है तो बोल सकता है, समाज की उसके प्रति सहानुभूति भी रहती है। अब बेचारा जो मीडियम कैटेगरी के रहते हैं वो बेचारे बोल भी नहीं बोल पाते। हालांकि समाज में शुरू से ही यह ढांचा रहा है अमीर गरीब मीडियम वाला। तो इसने कितना बेहतरीन काम किया। दाम किसका बनाया था? तांबा का। दाम किसका बना दिया? रुपया। असरफी, यह है बिहारी बुद्धि। और इसने पाटलिपुत्रा का नाम क्या रख दिया था? पाटलिपुत्रा का नाम पटना। कौन रखा जी? शेरशाह। इतना नहीं पता। रुपया किसने चालू किया? शेरशाह। तो आज हमारा राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? रुपया। तो गर्व है कि भाई साहब ये रुपया एक बिहारी ने चालू किया है कि नहीं? अच्छी बात है। यहाँ पे सबको लिए गर्व की बात है। देखिए लेकिन बात समझिए, आज के वक्त में बिहारी लोग अपना क्रेडिबिलिटी गिराते जा रहे हैं। बाहर के वक्त में, बाहर के लोग इनको बदमाश की नजर से देखते हैं, बहुत बदमाश है। ये आप लोग का काम है ना, आप इसको सुधारिए। आप लोग अभी भी अपने पूर्वज का ढोते रहते हैं, जैसे हुमायूं ढो रहा था, हमरे बाबूजी बाबर फुरा के चल गए, वैसे आप लोग भी अपने पूर्वजों को ढोके रहते हैं कि आर्यभट्ट यहीं का था, शेरशाह सूरी यहीं का था, अशोक यहाँ। पूर्वज को काहे लेके ढोते हैं? आप क्या हैं?